काटना नहीं बेटा लैपटॉप में, ठीक है? काटना नहीं बेटे। मम्मा को डरा रहे हो तुम? बदमाशी कर रहे हो? हाँ, मम्मा मारेंगे आपको अगर काटी काटी करोगे तो। हाँ, लैपटॉप का चार्जर तो काट ही दिए हो। हाँ हाँ, मत करो, ठीक है? बदमाशी नहीं करो। ये देखो बदमाश बच्चा, ये देखो बदमाश बच्चा है। नहीं काटो बेटे। नहीं काटो मम्मा, फिर पापा मारेंगे। हाँ।